الحمد لله الحمد لله الذي فضل سيد الأفلاك وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلوثين الخطائين الهالكين شفيا. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: لا نبي بعده ولا رسول بعده، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. صدق الله العظيم، وبلغنا على رسوله النبي الأمير الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حضرات محترم، معزز سامعین کرام، اسٹیج پر علماء کرام، آئیے سرزمین فنڈا کے بسنے والوں، شمع رسالت کے پروانوں، مصطفیٰ جان رحمت کے دیوانوں، سنی مسلمان، نوشہ جنت کے شادائیوں، آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ عقیدت اور محبت کے ساتھ گنبد خضرا کی جانب لو لگا کر پیارے آقا احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ، کملی والے مصطفیٰ، ختم الرسل، ہادی سبل، مالک کل، مالک عرب و عجم، نور مجسم، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، طہٰ و یاسین، جن کی رفتار سبحان الذی اسرا، جن کی گفتار وما ینطق عن الہوا، جن کا چہرہ والشمس و ضحا، جن کا مسکن گنبد خضرا، عباد المؤمنین رؤوف الرحیم، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یتیموں کے نبی، رسولوں کے رسول، اماموں کے امام، پیغمبر اسلام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ گوہر بار میں ہدیۂ درود پاک پڑھیں: اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کلام الامام، امام الکلام سرکار اعلی حضرت شاہ فرماتے ہیں کہ صبح طیبہ میں ہی بڑھتا ہے بارہ نور کا، صبح طیبہ میں ہی بڑھتا ہے بارہ نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارہ نور کا، اور باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، مست بو ہیں بلبلیں پڑھتی ہیں کلمہ نور کا، مست بو ہیں بلبلیں پڑھتی ہیں کلمہ نور کا، اور اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا. حضرات محترم، قرآن مقدس اللہ کی کتاب ارشاد فرماتا ہے، قرآن مقدس ارشاد فرما رہا ہے: اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ سیدھا راستہ چلا، انعمت علیہم، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ سیدھا راستہ چلا، صراط الذین انعمت علیہم، جس پر تو نے انعام رکھا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے، سوال پیدا ہوتا ہے، آج ہر قوم کہتی ہے ہم سیدھے راستے پر ہیں، وہابی کہتا ہے ہم سیدھے راستے پر ہیں، قادیانی کہتا ہے ہم سیدھے راستے پر ہیں، دیوبندی وہابی کہتا ہے ہم سیدھے راستے پر ہیں، مودودی کہتا ہے ہم سیدھے راستے پر ہیں، اہل حدیث اہل خبیث کہتا ہے ہم سیدھے راستے پر ہیں. میرے مولا، ہر جماعت کہہ رہی ہے ہم سیدھے راستے پر ہیں، اے مولا سب سیدھے راستے پہ کہہ رہی ہے، تو نے انعام کس پہ رکھا ہے؟ تو اللہ کا کلام قرآن مقدس ارشاد فرما
फरमाता है इनाम उन लोगों पर है जो अनअमल्लाहु अलैहिम नबीजीना वसिद्दीकीना वशहदा वसालहीन। अल्लाह का इनाम नबीजीन पर है, अल्लाह का इनाम सिद्दीकीन पर है, अल्लाह का इनाम शहदा पर है, अल्लाह का इनाम सालहीन पर है। इस तरीके से कि अल्लाह का नाम सिद्दीक अकबर पर है, फारूक आजम पर है, उस्मान गनी पर है, मौला अली पर है, इमाम हुसैन शहीद करबला पर है, इमाम जिनाबुद्दीन पर है, इमाम बाकर पर है, इमाम जाफर सादिक पर है। अल्लाह का इनाम सैयदना गौसे आजम पर है, अल्लाह का इनाम कादाए पाक पर है, अल्लाह का इनाम मखदूम सुन्ना पर है, अल्लाह का इनाम मखदूम साबिर पर है, अल्लाह का इनाम निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही पर है, अल्लाह का इनाम खादा बख्तियार काकी पर है, अल्लाह का इनाम सरकार आला हजरत पर है। अल्लाह का इनाम, अल्लाह का इनाम सरकार आला हजरत पर है, अल्लाह का इनाम हुजूर मुफ्ती आजम पर है, और अल्लाह का इनाम हुजूर तादू शरिया पर है। तो मालूम क्या हुआ, अगर अल्लाह का इनाम ना होता तो आज आला हजरत का घर घर चर्चा ना होता। यही तो इनाम है कि रब ने फरमाया इन पर इनाम, वो आला हजरत, वो आला हजरत फासले पर अलवी, अल्लाह अकबर। वो बच्चा कितना आला होगा, वो बच्चा कितना मुकद्दस होगा, वो बच्चा कितना मुतबर होगा कि चार साल की उम्र में पूरा कुरान नजरा खत्म कर दे। आला हजरत के साथ छह साल में जश्न ईद मिलादुन नबी के मौके पर बरेली के स्टेज पर एक अजीम शान तकरीर फरमा दे। आठ साल की उम्र में उलमा की जमात बैठी है, आठ साल आला हजरत की उम्र है, अरबी में दरसे निजामी की मशहूर किताब हिदायतुन नौ की अरबी में शरा लिख दी अल्लाह। तेरह साल दस माह चार दिन की उम्र में हर उलूमो फनून अकलिया व नकलिया सबसे फरागत तहसील दस्तारे फजीलत हासिल फरमाई। तेरह साल की उम्र में रजात का फतवा लिखा। चौदह साल की उम्र में अल्लाह हो अकबर वाह रे आला हो तो सुभान अल्लाह। चौदह साल की उम्र है और ऐसा फतवा लिखा है कि पूरे हिंदुस्तान में इनकलाब आ गया। तारीख बताती है कि रामपुर के रामपुर से एक शख्स बारगाहे आला हजरत बरेली शरीफ में आता है। रामपुर का यह शख्स फतवा लेकर बरेली पहुंचता है। अल्लामा नकीरी खासा रहमतुल्लाह अलैह जो आला हजरत के वालिदे देवरानी हैं उनकी बारगाह में आया कि हजरत आपकी शोहरत सुन के आया हूँ, आपकी इल्मी लियाकत देख के आया हूँ। ये फतवा रामपुर के मौलाना इरशाद हुसैन साहब तिबला का फतवा है। इस फतवे के नीचे हिंदुस्तान की बड़ी बड़ी खानकाहों ने दस्तखत मारी है, बड़े बड़े मुफ्तियों ने उसकी तस्दीक की है। आपकी बारगाह में आया हूँ। अल्लामा नकी अली खान रहमतुल्लाह अलैह ने देखा, फतवे को देखा, कहा जाओ बगर वाले रूम में एक मौलाना साहब बैठे हैं, इसका जवाब वो दे देंगे। उनके पास चले जाओ। ये उस रूम में गया तो क्या देखा, एक दुबला पतला बच्चा बैठा हुआ है, एक दुबला पतला बच्चा है, छोटा बच्चा है, बैठा हुआ है। वापस आ जाता है, कहा हुजूर उस रूम में तो दुबला पतला बच्चा बैठा है। कहा रे दुबला पतला बच्चा देख रहे हो, उसी का नाम तो अहमद रजा है, अल्लाह अकबर, उसी का नाम अहमद रजा है। अरे वहां पर गए, तवज्जो चाहूंगा, आला हजरत की शख्सियत देखो, इल्मी लियाकत देखो, चौदह साल की उम्र है, ये फतवा आ रहा है। वालिद गरानी ने इनके पास भेजा, आला हजरत ने फतवे को देखा, चौदह साल की उम्र है, फतवे को देखा, बड़े गौर से देखा, बड़े बड़े मौलाना का दस्तखत भी देखा। बाहर आला हजरत आपने देखा, उसको रद्द फरमाया और अपना फतवा लिखा। नीचे फतवा लिखा, कहा जाओ वालिद साहब को दिखा दो। वालिद साहब ने फतवे को देखा, तस्दीक कर दी, उसके नीचे वालिद साहब ने दस्तखत कर दी। अब ये फतवा लेके रामपुर आया। जब ये रामपुर आया तो वहां पर मौलाना नवाब अली कल्बे नवाब अली खान मौजूद थे, उनके पास ये फतवा आया। फतवा देखा, कहा हिंदुस्तान के बड़े बड़े मुफ्ती ने अल्लामा इरशाद हुसैन के फतवे को हमने हक किया है, उनके मुताबिक दस्तखत की है। सिर्फ दो मौलाना बरेली का इनके खिलाफ लिखा हो। अल्लामा इरशाद हुसैन को बुला भेजा, कहा अल्लामा इरशाद हुसैन
साहब जितने हिंदुस्तान के बड़े बड़े मुफ्ती हैं वो आपके फतवे में हाँ किया है, सिवाय बरेली के दो मौलाना ने आपके फतवे को गलत करके अपना फतवा लिखा है। आप क्या फरमाते हैं? अल्लामा इरशाद हुसैन बड़े गौर से देखा और खड़े हो गए और कहते हैं, नवाब अली साहब कसम रब्बे जुल जलाल की, हिंदुस्तान के जितने मुफ्तियों ने इस पे दस्तखत किए हैं, मेरी शोहरत को देखकर, इल्मी लियाकत को देखकर, मगर बरेली का जो मौलाना है तो इल्मी लियाकत को नहीं, मेरी शोहरत को नहीं, बल्कि सरकार की सुन्नत को देख के लिखा है। मेरा फतवा गलत है, बरेली का फतवा सही है। तो ये आला हजरत की शान है। वाह रे आला हजरत। अल्लामा ज़फरुद्दीन बिहारी मलिकुल उलमा फरमाते हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इसमें तरक्की हो जाएगी। दूध पाक पलिज अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना शफीना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सलातु वसलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आला हजरत की वो शख्सियत अल्लामा ज़फरुद्दीन बिहारी फरमाते हैं, मलिकुल उलमा फरमाते हैं, बरेली शरीफ में किसी ने आला हजरत की दावत की, आला हजरत भी साथ में है, मलिकुल उलमा भी साथ में है। बुलाने वाले के जब घर पहुंचे, बड़ा गरीब था, घास फूस का घर था, छप्पर भी घास, दीवार भी घास, छोटा सा आंगन था, उस आंगन में डलिया रखा हुआ है, चंद रोटियां हैं। कुछ देर के बाद वहां पर गोश्त, बड़े का गोश्त, गाय के गोश्त का खीमा लाया गया। अल्लामा ज़फरुद्दीन मलिकुल उलमा फरमाते हैं, जब मैंने देखा बड़े का गोश्त है, दिल में सोचने लगा कि या अल्लाह, आला हजरत तो बड़े का गोश्त खाते नहीं है, हुजूर को पछता नहीं है, ये शिरवा भी नहीं सूखा है, शिरवा होता तो गोर के खा लेते, डूबा के खा लेते, ये तो सूखा हुआ है। दिल में सोचा, आला हजरत की नजरे बिना जब देखो चेहरे को पढ़ लिया, फरमाते ज़फरुद्दीन क्या आप भूल गए, बिस्मिल्लाही ला यतरमा इस्महु शयउन फिल अर्द वला फिस समाए वहुव समीउल अलीम, जो पढ़ के ये खा लेगा उसे कुछ ना होगा। अल्लाह अल्लाह, जो पढ़ के खा लेगा कुछ ना होगा। दावत खत्म हुई, अब अल्लामा ज़फरुद्दीन फरमाते हैं, मैं उसके करीब गया, बड़ी मोहब्बत से कहा, ए अल्लाह के बंदे, जब तू इतना गरीब था, इतना मुफलिस था, तो दावत करने की जरूरत क्या थी? तेरे पास घर भी छोटा है, आंगन भी छोटा है, इतनी गरीबी हालत है, तो दावत क्यों किया? वो इश्क़े रसूल में, इश्क़े आला हजरत में डूब के जवाब देता है, अरे हजरत, दावत करने की तो यही वजह है कि जब आला हजरत का कदम मेरे घर में आएगा तो मैं मालदार बन जाऊंगा, मेरे घर में बरकत आ जाएगी। मुझे मालूम है कि आला हजरत जब खाना खाने के बाद जब दुआ करेंगे रब की बारगाह में, जब हाथ उठाएंगे तो अल्लाह ताला इनकी दुआ कबूल फरमाएगा और मेरा घर रहमत से भर जाएगा। नाम तो अलैहि वाहरे आला हजरत। एक दावत में आवा, जब दावत की बात आ गई तो समाज फरमाइए, तवज्जो चाहूंगा, गौर से समाज फरमाए, हमारा असलाफ की मोहब्बत देखो, असलाफ की अकीदत देखो, फिर फैसला करो। पीलीभीत की सरजमीन है, पीलीभीत की सरजमीन, आला हजरत हैं, साथ में मुहद्दिस आजम हैं, दोनों मौजूद हैं, दावत है, कई लोगों की जमात है, जमात लंबी है। हाथ धुलाने वाला पहला हुजूर मुहद्दिस आजम की बारगाह में पहुंचा, हाथ धुलाना चाहा, हुजूर मुहद्दिस आजम फरमाते हैं, ऐसा करो पहले आला हजरत का हाथ धुलाओ। कहा पहले आला हजरत का हाथ धुलाओ। ये शख्स आला हजरत की तरफ बढ़ा, आला हजरत मुस्कुराए और फरमाते हैं, मियां मुहद्दिस, तुम तो मुहद्दिस आजम हो, तुम मुहद्दिस हो, आपका मर्तबा आला है, आपका इखलाक ऊंचा है, आपका किरदार ऊंचा है, मगर शायद आप शायद आपके जहन से ये बात निकल गई है कि जब खाना खिलाया जाता है तो पहले छोटों का हाथ धुलाया जाता है, फिर बड़े का हाथ धुलाया जाता है, और खाना खाने के बाद पहले बड़े का हाथ धुलाते हैं फिर छोटे का हाथ धुलाते हैं, यही तो सुन्नत है। अल्लाह अकबर, फरमाते ठीक है, पहले मैं धो लेता हूं, बाद में आपको धोना होगा। इतना कहना था, हुजूर मुहद्दिस आजम जल्दी से उठे और उसे बुलाया अपने पास में, कहा पहले मेरा धोलाओ, बाद में आला हजरत का धोला देना। या सलाफ की मोहब्बत देखो, कैसी मोहब्बत आला हजरत की है, मुहद्दिस आजम की है, आला हजरत फाजिल बरेली वाले रहमतुल्लाह इज़्ज़ान और आला हजरत हुजूर अशरफी मियां क़िबला, वाहरे पीर महरेरा का पीर,
लाखों दरूद और सलाम हो उस पीर की जाती अकदस पर जिसने खिलाफत देकर अशरफी रजवी को संगम बना दिया है। बड़ी जिम्मेदारी से बोल रहा है, तारीख पढ़ के देखो, हुजूर अशरफी मियां किबला, आला हजरत किबला, दोनों आला हजरत हैं। एक बार बता दूं, हुजूर अशरफी मियां किबला को भी आला हजरत कहते हैं, अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी को भी आला हजरत कहते हैं, एक और आला हजरत हुजूर ताजुल फहूल अल्लामा अब्दुल कादिर बदायूनी भी हैं, ये भी आला हजरत। मगर हर आला हजरत के साथ नाम लगाते हैं तो समझ में आता है, हुजूर शफी मियां किबला आला हजरत का चौथा शरीफ, हुजूर आला हजरत ताजुल फहूल बदायून, तो नाम के साथ मगर इस आला हजरत में इतनी बरकत है कि सिर्फ नाम ले लो जहन बरेली पहुंच जाता है। इस नाम में इतनी बरकत क्यों, कभी गौर के इस नाम में इतनी बरकत क्यों? तो आला हजरत को आला हजरत का लकब देने वाला कोई और मौलवी ना था, इधर उधर वाला ना था, आला हजरत को आला हजरत खिताब देने वाला एक वली कामिल, कौ सुभान अल्लाह, एक वली कामिल की जुबान आला हजरत की है। तारीख नोट करो, देवा शरीफ की सरजमीन है, स्टेज पे सारे उलमा बैठे हुए हैं, सारे उलमा स्टेज पर बैठे, देवा शरीफ की सरजमीन है, सारे उलमा बैठे हुए हैं, सरकार वारी से पाक तशरीफ लाते हैं, सरकार वारी से पाक तशरीफ लाए, आपने उलमा को देखा, उन्हीं उलमा में आपने अहमद रजा को देखा, तो सुभान अल्लाह, तो पीछे वाले कहे सुभान अल्लाह, इसलिए से पाक ने देखा अहमद में नजर पड़ी का हजरत मौलाना साहब आप उस ऊंची चौकी पर बैठे, ये दुल्ला फरमाते कहा मौलाना साहब आप उस ऊंची चौकी पर बैठे, कहा हुजूर ठीक हूँ, कहा नहीं आप वहां बैठे, कहा हुजूर मैं यहीं पे ठीक हूँ, कहा नहीं अहमद रजा वहां बैठे, कहा हुजूर ठीक हूँ, कहा रे मौलाना ये जितने बैठे हैं यहाँ पर ये हजरत है, आप तो आला हजरत है, आप तो आला हजरत है, तो अल्लाह ने एक वली कामिल की आवाज थी, एक अल्लाह के वली की आवाज थी, अल्फाज निकला, अल्लाह ने अपनी बुलंदी अता फरमा दी कि कयामत तक सब आला हजरत कह रहे हैं। तो वाहरे महरेरा के वाहके महरेरा के सरताज, वाहरे महरेरा के पीर हुजूर हुजूर आले रसूल अलैहि रहमत व रिजवान, आप पे लाखों दरूद और सलाम हो। जब हुजूर महरेरा शरीफ आले रसूल की तबीयत नासाज हुई तो आला हजरत सरकार तशरीफ ले गए मुलाकात के लिए, मिलने की तशरीफ ले गए अपने पीर से मुलाकात के लिए, पीर से मुलाकात हुई, पीर ने कहा अहमद रजा मेरे पास एक अमानत है जो तुझे जाके वापस दे, उन्हें देना है, और जिसको देना है वो शबीहे गौसे आजम है, जिसे देना है वो शबीहे गौसे आजम है, ये अमानत देना है। इसके पहले आला हजरत ने अशरफी मियां किबला को देखा नहीं था, मुलाकात न थी, सीधा फरमान लिया का हुजूर कहां जाना है, का दिल्ली की सरजमी पर जाना है, निजामुद्दौला की बारगाह में जाना है, उन्हीं के मजार पर, उन्हीं के मजार पर मेहराब में मुलाकात हो जाएगी, जो शबीहे गौसे आजम होंगे, ये अमानत दे देना। आला हजरत फाजिल बरेलवी पीर मुर्शिद के हुक्म से वो अमानत को लिया और दिल्ली की सरजमी पहुंचे। जब दिल्ली में पहुंचे, निजामुद्दौला की बारगाह में पहुंचे, फातिहा पढ़ने के बाद जब मेहराब में मस्जिद के अंदर कदम रखा, जब मेहराब में देखा तो पीर ने कहा था कि शबीहे गौसे आजम होंगे, जिसको देखोगे तो गौसे आजम नजर आएंगे, अल्लाह अल्लाह। जब सामने देखा तो क्या देखा, खुद अशरफी मियां किबला खड़े हुए थे। अल्लाह अमानत दे दी, अमानत को लिया, अमानत लेने के बाद खुद अशरफी मियां किबला महरा शरीफ तशरीफ लाए, महरेरा शरीफ तशरीफ लाए, जब महरेरा पीर की बारगाह में हजरत आले रसूल की बारगाह में जब आए, जब आले रसूल ने आपको खिलाफत अता फरमाई और फरमाया कि अशरफी मियां किबला खिलाफत अता फरमाई और कहा मैं अपनी खिलाफत मैं तुम पे बंद कर रहा हूं, अब इसके बाद किसी को खिलाफत मैं नहीं दूंगा, तुम आखिरी खलीफा हो, जिसकी अमानत थी मैंने लौटा दिया। अब मैं तवज्जो चाहूंगा, आपका जहन चाहूंगा, उलमा की जमात बैठी है, आले रसूल का जहन देखो, वली कामिल का जहन देखो, ये अमानत देना था तो किसी और के जरिए पहुंचा सकते थे, अहमद रजा को ही क्यों चुना, अहमद रजा को ही क्यों,
कि अमानत तुझे जाके देना है, तो मालूम हुआ कि देने वाला भी वली, लेके जाने वाला भी वली, जिसको दे रहा वो भी वली, जिसकी बारगाह में दिया वो भी वली। तो मालूम क्या हुआ, हुजूर नूरी मियां फरमाती हैं, मैंने महरेरा के सरताज नूरी मियां फरमाते, मैंने सवाल किया कि हुजूर आले रसूल, आपने हमें खिलाफत अहमद रजा को खिलाफत दी है, अशफी मियां खिलाफत दी है, एक अशफी है एक अहमद रजा है। फरमाया सुनो, मैं दोनों का संगम कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, इसलिए कि अहमद रजा से अशफियत का चिराग जलेगा, चिराग रोशन होगा, और अशफी मियां क़िबला से अशफियत को ताकत मिलेगी। अनाम ताले ही तो बताना यह है आपको कि जब अशफी मियां क़िबला और आला हज़रत उतनी मोहब्बत, जब पीरों में बगावत नहीं तो मुरीदों में बगावत कैसे, जब पीर सब एक हैं, कोई तारीख पेश करते कि किसी ने आला हज़रत की शान में आले रसूल की तरफ हुजूर अशफी मियां क़िबला हो या हुजूर मुहद्दिस आज़म हो या हुजूर आला हज़रत हो या मुफ्ती आज़म हो, अरे हमने तुमने क्या जाना इनको, मुफ्ती आज़म को क्या जाना है, मुफ्ती आज़म को तो मुहद्दिस आज़म में जाना है, अब मुहद्दिस आज़म को मुफ्ती आज़म में जाना है। अगर आज का मौलवी आपको लगवाता हो आला हज़रत के नाम पर पेट पालने वाला मौलवी, खाली आला हज़रत कहे और आले रसूल की शान में गुस्ताखी करता हो, अहले कठुआ के जो आले रसूल हैं उनके शान में गुस्ताखी करता हो, तो समझो कमजोर आला हज़रत का मानने वाला है, उसकी मौलवी कच्ची है पक्की नहीं है। और इसी तरीके से कोई अपने आप को अशफी कहता हो, अशफी मौलाना कहता हो, मखदूम सिन्हा का गुलाम कहता हो और वह आला हज़रत की शान में गुस्ताखी करता है, तो वह अशफी पक्का नहीं है, वो कच्चा है, अपने किरदार से अपने पीर को धोखा दे रहा है। मतलब तो ये है कि आले रसूल ने संगम फरमाया है, हर सुन्नी मुसलमान ये कहे कि हुजूर आले रसूल भी हमारे हैं, मखदूम सिन्हा भी हमारे हैं, आला हज़रत भी हमारे हैं, हर सुन्नी सिलसिला हमारा है। अगर मौलाना ये कह दे कि शफी भी हमारा है, रिज़वी भी हमारा है, बरकाती भी हमारा है, कादरी भी हमारा है, चिश्ती भी हमारा है, आसी भी हमारा है, सबरी भी हमारा है, ये सारे सिलसिले हमारे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये सब हम सुन्नियों के सर के ताज हैं, तो इख्तिलाफ खत्म हो जाएगा, तकरार खत्म हो जाएगी। जब बड़ों में तकरार नहीं है तो छोटे तकरार क्यों करते हो, तो मालूम हुआ पेट पालने वाला अपनी खाना पूरी करता है। आओ ये तो मुहद्दिस आज़म मुफ्ती आज़म की बारगाह में आओ, कितनी मोहब्बत है, नमाज असर का वक्त है, एक जलसे में मुहद्दिस आज़म भी है और मुफ्ती आज़म भी है एक जलसे में, आज तारीख मिलेगी चलता हुआ आपको, ताकि होशियार हो जाए कि जो मौलवी आपको अकीदे के नाम पर मुरीदी के नाम पर भड़काता, होशियार हो जाइए और उनसे कहिए कि दोनों सिलसिला हमारे सर के ताज हैं। ये सब अरे जितने मुरीद हैं कारवाल मुस्तफा साहब, जितने मुरीद हैं वो अपने पीर की नियाज दिलाते हैं, और जितने पीर हैं वो पिराने पीर की नियाज दिलाते हैं। सब कहते हैं अपने हाथ हौसे आजम के हाथ में दिया है, जब ये मोहब्बत पीरों में है तो मुरीदों में बगावत कैसी। आओ आले रसूल हुजूर मुहद्दिस आजम और हुजूर मुफ्ती आजम एक दावत में है, मस्जिद में नमाज का वक्त है, मस्जिद में पहुंचे, नमाज असर का वक्त है, नमाज के बाद किसी ने चाय का प्याला पेश किया, हुजूर मुहद्दिस आजम चाय का प्याला लिया पीने लगे, हुजूर मुफ्ती आजम ने चाय का प्याला लिया मस्जिद के बाहर गए कट्टे पे बैठ के पिया, बाहर पिया, हुजूर मुहद्दिस आजम मुस्कुराए कहे लोगों देखो जो मैं चाय अंदर पी रहा हूँ ये फतवा है, अब मुफ्ती आजम का तकवा है, अल्लाह अल्लाह वो तकवा है, उनका इल्म उनके इल्म पर उनका अमल भारी है, उनके फतवे उनका तकवा भारी है। का जब मस्जिद में आए थे दोनों ने इत्तकाफ की नियत कर ली थी, इत्तकाफ की नियत कर ली थी, मगर मैं इत्तकाफ की नियत करने के बाद भी मुफ्ती आजम का तकवा देखो, ये मुहद्दिस आजम फरमाते हैं। आओ आगे बढ़ो, अल्लामा शेखुल इस्लाम, ये भी आवाज उठती है, अरे हर दौर में उलमा की भैंस हुई है, हर दौर में उलमा का तकरा इल्मी भैंस हुई है, किसी की शान में कोई गुस्ताखी नहीं किया है। अल्लामा शेखुल इस्लाम फरमाते हैं, एक वाकया बयान फरमाया, मुफ्ती आजम की शान में
अल्लामा शेख इस्लाम मदनी मियां फरमाते हैं कि किसी गांव में बारिश नहीं हो रही थी, किसी गांव में बारिश नहीं हो रही, लोग परेशान थे, या अल्लाह पानी बरसा दे, परेशान नमाज पे नमाज पढ़ रहे थे, नमाज पे नमाज पढ़ रहे थे, बारिश नहीं हो रही है, लोग परेशान हो गए, आबादी से बाहर गए, सहरा में गए, दुआ कर रहे थे, देखा एक दरवेश आ रहा है, सुभान अल्लाह, देखा एक दरवेश आ रहा है, लोग दौड़े हुए गए, कहा आप दरवेश हो, आप मस्तान हो, आप दुआ कर दो ताकि बारिश हो जाए, जमीन सूख रही है, पेड़ पौधे मुरझा रहे हैं, आप दुआ कर दो। मस्तान ने रब की बारगाह में हाथ उठाया, अपनी आंखों से रब की बारगाह में ऊपर देखा, ऊपर देखने के बाद हाथ उठाया और कहता है मौला इलाह अलालमीन, ए खुदा बंदा तेरी बारगाह में मैं उसको वसीला बना रहा हूँ जिसको मैंने देखा है, अपने दिल में बसाया है, जो तेरी अमानत है, जो तेरी अमानत है उसको मैंने देखा है, अपने दिल में बसाया है, उसके सदके में तू बारिश बरसा दे। इतना दुआ करना था, फौरन बादल छा गया, रिमझिम बारिश शुरू हो गई, बारिश होने लगी। अब ये मस्तान दरवेश चला, जब चलने लगा तो पीछे पीछे एक गुलाम भी चला, एक शख्स भी चला, और जाने के बाद जब अपने कुटिया में वो दरवेश पहुंचे, ये पीछे से पहुंचा, कहा हुजूर आपकी बारगाह में आया हूं, आपने जो दुआ की है और आपकी दुआ से बारिश हो गई, वो किनका वसीला था, किसको आंख में बसाया है, ये कौन थे जिसको आपने अपनी आंखों में बसाया है, जिनके वसीले से आपने दुआ की है। अल्लाह अल्लाह, वो दरवेश फरमाते हैं सुनो, जिसको मैंने अपना वसीला बनाया है, जिसको मैंने अपनी आंखों से देखा है, दिल में बसाया है और आपकी अमानत है, उस हसीन बुजुर्ग का नाम हजरत बायजीद बुस्तानी है। मैं बायज़ीद बुस्तानी को देखा हूँ, अल्लामा शेखुल इस्लाम तहरीर फरमाते हैं, ए अल्लाह मैंने अपनी आंखों से हुजूर मुफ्ती आजम को देखा हूँ, मैं जब दुआ करता हूँ तो मुफ्ती आजम को, मुहद्दिस आजम को, अशफीन क़िबला को अपने दुआओं में शामिल करके दुआ करता हूँ। ये फरमाते मदलीमी क़िबला, कहा मुफ्ती आजम के साथ न जाने कितने स्टेज पे रहा, माहेरा के खानकाहों में साथ में रहा, बरेली के क़यामगाहों में साथ में रहा, कठोचा के क़यामगाह में मैंने हुजूर मुफ्ती आजम की मेहमान नवाजी करके मेहमान नवाजी का शर्फ हासिल किया। ये मदनी मियां फरमाते हैं तीन बुजुर्गों में तकरार नहीं, फिर हमारे अंदर क्यों तो इन रिश्ते को कहो, अगर एक तरफ शेखुल इस्लाम इल्म के समुंदर है तो दूसरी तरफ कादू शैया इल्म के समुंदर है, अगर एक तरफ शेखुल इस्लाम शरीयत के रहबर हैं तो दूसरी तरफ कादू शरिया भी शरीयत के रहबर है, न इनका जवाब है ना उनका जवाब है, ये भी लाजवाब वो भी लाजवाब, ये वो लोग हैं जिस पर अल्लाह ने इनाम रखा है, अनमता अलैहि, ये वो लोग हैं जिस पर अल्लाह ने इनाम रखा है। तो ये आला हजरत इन बुजुर्गों में बगावत नहीं है, अहद कीजिए इंशाअल्लाह इस्लाम भी सर के ताज हैं, ताज शरिया भी हमारे सर के ताज हैं, हर सुन्नी सिलसिला हमारा सिलसिला है, अगर उनका सीना नबी का मदीना है तो वो हमारा है, हमें बगावत नहीं करनी है तकरीरें कर या शिफी सिलसिले वाला रूही सिलसिले वाला, अरे सब हम तो एक ही हैं, सब पानी तो समुंदर से ही मिलता है, सब तो एक ही है, इतनी सी भीख है मेरे गौसल वरा मिले, जब बगदाद से चलूं तो दरे मुस्तफा मिले, उनकी गुलामी सिलसिला दो सिलसिला मिले, जब गौस मिल गए तो हबीब खुदा मिले, अनंता अलैहि। तो ये आला हजरत की शान आज पूरी दुनिया में, अभी आपने समाज पर पूरी दुनिया में कोई दोषा ऐसा नहीं है, हर कोई कहता है कि वादी रजा की हिमाला रजा का है, वादी रजा की कुहे हिमाला रजा का है, जिस सिंध देखिए वो इलाका रजा का है। आपको एक बात और बताता हुआ चलूं, जब अजमेर की खानकाह में, जब अजमेर की खानकाह में कोई काफिर घुस आया, महरे देवा कानपुर की खानकाह में कोई काफिर घुस आया, रामपुर की खानकाह में कोई काफिर घुस आया, आला हजरत का फतवा सामने आया, आला हजरत ने अजमेर की खानकाह
अजमेर की खानकाह, रामपुर की खानकाह, लखनऊ की खानकाह, इन खानकाहों में जब काफी जमात तंजीम चली आई, फतवा लिखा, जब फतवा आपका सामने आया, बड़े बड़े उलमा आपकी बगावत पे उतर आए, सब के सब के खिलाफ हो गए, एक जलसा किया, सारे उलमा बगावत पे आ गए। मगर कुर्बान जाओ, ऐसे वक्त में कोई खड़ा हुआ है, कोई शहजादा खड़ा हुआ है, तो मखदूम सिग्ना का शहजादा अशरफी मियां क़िबला खड़े हो गए और फरमाया, ऐ लोगो सुनो, अजमेर वालों सुनो, ऐ रामपुर वालों सुनो, ऐ लखनऊ वालों सुनो, अहमद रजा का फतवा, इमाम अहले सुन्नत का फतवा बिल्कुल सही है, वाजिब है, उसके फतवे का कोई जवाब नहीं है, किसी तंजीम में कोई काफिर आ नहीं सकता। ये मोहब्बत या शफी मियां क़िबला की। अब जब दो आला हजरत आपस में मिल जाए तो किसकी हिम्मत है टकराए। दाऊद पाक पर अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना शफीना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सलातुन व सलाम अलैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला वसल्लम। तो ये आला हजरत है, वाहरे आला हजरत, इसलिए अल्लाह ने वो काम लिया है आला हजरत से, कहा सुन्नत महफूज अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा ईमान सलामत है। आला हजरत तो आला हजरत है, सरकार आला हजरत की नजर जिस पे पड़ी है वो भी मालामाल हो गया है। कहो सुभान अल्लाह कह दीजिए, जोर से कहिए सुभान अल्लाह। आला हजरत की वो शान के जिस पे नजर रखे अदना हो तो आला हो गया, जर्रा था तो आफ्ताब हो गया, कतरा था तो तरिया बन गया। आला हजरत की निगाह अल्लामा हामिद रजा पे पड़ी तो हुज्जतुल इस्लाम बना दिया। आला हजरत की निगाह करम मुस्तफा रजा पे पड़ी तो मुफ्ती आजम बना दिया। अल्लामा की आला हजरत की निगाह करम हुजूर मोहम्मद कसफी पे पड़ी तो मुहद्दिस आजम बना दिया। आला हजरत की निगाह करम हुजूर जफरुद्दीन बिहारी पे पड़ी तो मलकुल उलमा बना दिया। आला हजरत की निगाह करम अल्लामा नईमुद्दीन वदाबादी पे पड़ी तो मुदब्बिर आजम बना दिया। आला हजरत की निगाह करम मौलाना अब्दुल बारी पे पड़ी तो बुरहानी मिल्लत बना दिया। आला हजरत की निगाह करम मौलाना अमजद अली पे पड़ी तो सदर शरिया बना दिया। आला हजरत की निगाह करम मौलाना हसमत अली पे पड़ी तो शेर बेशाले सुन्नत बना दिया। वाह रे आला हजरत ऐसा करम, जब आला हजरत जाने लगे, जब हमसे रुखसत होने लगे, जब आला हजरत दुनिया से जा रहे हैं तो कौम मिल्लत की हिफाजत के लिए अपने खलीफा को पैदा कर लिया, कौम मिल्लत की पासवानी के लिए अपने खलीफा को पैदा कर लिया, और उनके खलीफा ने भी वो मेहनत की है, वो मशक्कत की है कि आला हजरत के लगाए बागीचे को मुरझाने नहीं दिया, बिखरने नहीं दिया, बर्बाद होने नहीं दिया, बल्कि आला हजरत का इल्मी किरण ऐसा जगमगाया है, ऐसा जगमगाया है कि आला हजरत के इल्मी चमन को लालाजार बना दिया है, लालाजार बना दिया है। ये भी याद रखें कि सबके नाम अलग अलग, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमा अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल जमाली साहब क़िबला, साबिक इमाम जामे मस्जिद मरगाह, हजरत की तबीयत नासाज रहती है, दुआ फरमाए कि आला हजरत के फैजान से सेहत याब हो जाए। मालिक बैठ जाइए, बैठ जाइए। वालिद गरामी तशरीफ ला रहे हैं।
दाऊद पाक बड़े اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد بارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم अल्लाह का इनाम इन लोगों पर है। तो मालूम हुआ कि आला हजरत अली रहमतो रिजवान जाते जाते कौम मिल्लत की हिफाजत के लिए अपने खुलफा को पैदा किया और उन खुलफा ने भी आला हजरत के बागीचे को मुरझाने नहीं दिया, बिखरने नहीं दिया, बल्कि आला हजरत के लिए भी बागीचे को सैराब कर दिया है, लालाजार बना दिया है। इसलिए सबके नाम अलग अलग है, सबके नाम अलग अलग, सब फूल की रंगत अलग अलग, मगर खुशबू सबकी एक है, तारीख सबकी एक है, किरदार सबकी एक है। इनके किरदार में आला हजरत का किरदार नजर आता है, इनके अखलाक में आला हजरत का अखलाक नजर आता है, इनके इल्मी किरण में आला हजरत का इल्मी किरण नजर आता है। इसलिए पगरे आलम खान जमाली अशरफी रिजवी कहता है को सुनो, उधर मुफ्ती आजम एक जो मुफ्ती आजम एक सिपाही का नाम नहीं एक सिपालार का नाम है, जो मुहद्दिस आजम एक सिपाही का नाम नहीं एक सिपालार का नाम है, सदरुश शरिया एक सिपाही का नाम नहीं एक सिपालार का नाम है, सिपाही का नाम नहीं एक सिपालार का नाम है, सिपाही का नाम नहीं सिपालार का नाम है, सिपाही का नाम नहीं बल्कि सिपालार का नाम है, बल्कि सिपालारी नहीं, ये आला हजरत के करामत का नाम है, आला हजरत के फैजान का नाम है, आला हजरत के फैजान का नाम है। वादी रजा की कूह हिमालय रजा का है, जिस सिंध देखिए वह इलाका रजा का है।